खांसी की मशहूर दवाई अब आप भी बना सकते हैं। एक साहब खांसी की गोलियां मुफ्त तकसीम करते थे। जब इनके नुस्खे का पता चला तो हैरानगी हुई कि जिस चीज को हम इंतहाई हकीर समझते थे वो चीज हजारों लोगों के लिए जरिए शिफा बन गई। नुस्खा कारी इनकी खिदमत में हाजिर है। हल्दी और नमक सेंधा पंसारी से हम वजन लेकर पानी या थोड़ा सा शहद मिलाकर गोलियां बना लें और दिन में 4 से 5 मरतबा वक्फे वक्फे से गोली मुंह में रखकर चूस लें। यही नुस्खा दूर दूर तक खांसी की गोलियों के नाम से मशहूर था और लोग मुफ्त ले जाते थे।